हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते बंदे से गलती हो जाती है, फिर वो अल्लाह की बारगाह में तौबा करता है तो रब फरिश्तों से फरमाता है मेरे बंदे को पता है कि मेरे अलावा माफ करने वाला कोई। तो देखो ना वो आ गया है। तो फरिश्ते अपने मालिक की बात की तरफ मुतवज्जे होते हैं तो रब फरमाते गवाह हो जाओ मैंने इसे माफ कर दिया है। हुजूर फरमाते उस बंदे से फिर गलती हो जाती है, वो फिर अर्ज करता है मालिक भूल गया था, गलती हो गई, खता हो गई, गुनाह हो गया। अल्लाह फरमाता देखा ना मेरे